हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि हम अपनी वीडियो को अट्रैक्टिव कैसे बनाएं। आज हम कुछ ऐसे साउंड ट्रांजैक्शन इफेक्ट्स के बारे में बात करेंगे जो ज्यादातर वीडियो में यूज किए जाते हैं, जिनसे आपकी वीडियो अट्रैक्टिव बने। तो दोस्तों इन ट्रांजैक्शन इफेक्ट्स का यूज करके हम अपनी वीडियो को अट्रैक्टिव बना सकते हैं, जिससे उस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोग देखें और हमारा चैनल जल्दी से जल्दी ग्रो हो सके। तो दोस्तों वीडियो बहुत छोटी होने वाली है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना गाइस, जिससे आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं अपनी वीडियो को। तो दोस्तों ये 10 ट्रांजैक्शन साउंड इफेक्ट थे। आप इनका यूज करके अपनी वीडियो को अट्रैक्टिव बना सकते हैं और मैं 100% गारंटी देता हूं, अगर इन ट्रांजैक्शन इफेक्ट का आपने अपनी वीडियो में यूज किया तो आपके व्यूज 100% बढ़ेंगे और आपका चैनल ग्रो जल्दी से जल्दी कर जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना गाइस, जिससे आगे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।